बिल्ली की बहादुरी। एक बार की बात है, छोटू नाम का एक बच्चा अपने घर में खेल रहा था। उसके साथ उसकी प्यारी बिल्ली झुनझुनी भी थी। अचानक जमीन हिलने लगी, भूकंप आ गया, सब कुछ कांपने लगा। छोटू डरकर रोने लगा। तभी झुनझुनी ने तेजी से छोटू की शर्ट पकड़कर उसे खींचना शुरू किया। झुनझुनी छोटू को खींचते हुए टेबल के नीचे ले गई। वहीं पास में एक तकिया भी गिरा, जिससे छोटू को चोट नहीं लगी। कुछ ही मिनटों में भूकंप रुक गया। माँ दौड़ती हुई आई और देखा कि छोटू सुरक्षित था। माँ ने झुनझुनी को गोद में उठाया और प्यार से कहा, तू तो सच्ची हीरो है। सीख, जानवर भी हमारी मदद कर सकते हैं, हमें हमेशा उनका ध्यान रखना चाहिए।